छींकना या नाक से पानी आना यह आम बात नहीं है, इसे इग्नोर ना करें, ये एलर्जी हो सकती है। आइए जानते हैं एलर्जी के बारे में। नमस्कार, मैं डॉक्टर अंकिता सोनी, ENT स्पेशलिस्ट, असिस्टेंट प्रोफेसर, गीतांजलि हॉस्पिटल, जयपुर से। नमस्कार, मैं डॉक्टर अंजलि गुप्ता, एलर्जी स्पेशलिस्ट, असिस्टेंट प्रोफेसर, डिपार्टमेंट ऑफ ENT, गीतांजलि हॉस्पिटल से। स्नीजिंग एक नॉर्मल प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, पर अगर ये छींकें लगातार आती हैं तो इसका पैटर्न नोटिस करें। जैसे ये सुबह ज्यादा है, शाम को, घर में ज्यादा आती है, बाहर, या इसका कोई सीजनल वेरिएशन है। एलर्जी कई वजहों से हो सकती है, जैसे घर में धूल मिट्टी, सीलन, कॉकरोच, मच्छर, कीड़े या पालतू जानवरों का होना, घर के आसपास के पेड़ों के पोलन या रूटीन में खाने वाली चीजों से। एलर्जी का पता हम एलर्जिक स्किन प्रिक टेस्ट से कर सकते हैं। ये टेस्ट सेफ, क्विक एंड पेनलेस है। ये टेस्ट गीतांजलि अस्पताल के ENT डिपार्टमेंट में हर सोमवार को एलर्जी क्लिनिक में किया जाता है। इस टेस्ट के लिए गीतांजलि अस्पताल में हमसे संपर्क करें। थैंक यू। उम्मीद है, एहसास है, गीतांजलि पे विश्वास है।